27 का बॉक्स पैनल लगेगा। Opposite, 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 opposite.
बजाज लेन का नॉन रिटर्न वाल्व है। अभी ये कंप्रेसर ऑफ होने का टाइम ये नीचे जाके वाल्व को नीचे से सब बंद कर देगा, तो गैस नीचे जाने नहीं देगा ये। अब ये नॉन रिटर्न सही है नहीं है कैसे चेक करेंगे? इसके अंदर ऑयल डालेगा, ऑयल डालेगा तो ऑयल होल्ड होना मांगता है, ऑयल नीचे नहीं जाने का। ऑयल नीचे जाएगा तो वाल्व बराबर होल्डिंग नहीं है। अभी ऑयल डाल के देखेगा। अभी जितना अराउंड 50-100 ml ऑयल हम लोग डाला, लेकिन ऑयल पूरे नीचे चला गया, मतलब ऑयल होल्डिंग नहीं हो रहा है, वाल होल्डिंग नहीं है, वाल पासिंग होता है। वाल पासिंग इसके लिए हो रहा है इस पर जो हिस्सा है ना ये वाला, ये ऊपर है, ये इधर ये हो गया डैमेज हो गया, इसको वजह से नीचे नहीं जा रहा। नीचे जाएगा तो बराबर जाके बैठेगा। अभी ये इधर डैमेज हो गया, इसकी वजह से वो नीचे तक नहीं चला जाता, इसके लिए ओपन रहता है वाल अंदर थोड़ा सा, वो सीटिंग बराबर नहीं है, गैप है अंदर, इसके लिए ऑयल नीचे चला जा रहा है। तो देखो नॉन रिटर्न का इधर डैमेज हो गया, ये वाला इधर ऐसा ये हो गया, इसके लिए नीचे तक नहीं जा रहा, इसके लिए सीटिंग बराबर नहीं है। इधर का तो टेफ्लॉन का इयरिंग तो बराबर है, टेफ्लॉन रिंग में कोई फटा वटा नहीं है, वो सब सही है। पहले हम लोग को ये एरिया में डैमेज हो गया। अभी हम लोग उसका निकाल गया, खाली टेफ्लॉन वाला नॉन रिटर्न अंदर डाला है। देखो अभी हम लोग डाला ऑयल, अभी बराबर है, नीचे नहीं जा रहा है, ऑयल अंदर ही है, रुका हुआ है ऑयल, मतलब वो ये नीचे तक नहीं जा रहा था, इसके लिए बराबर क्लोज नहीं हो रहा था वो। अभी देखो बराबर जाकर बैठ गया, अभी ऑयल अंदर है। देखो अभी ऑयल नीचे जा रहा है, अभी ऑयल नीचे चल रहा है। देखो अभी हमारा नॉन रिटर्न डाल दिया, पहले ये अंदर तक नहीं जा रहा था, पहले ऊपर ही था, मतलब नॉन रिटर्न वो टाइम बराबर क्लोज नहीं हो रहा था। अभी देखो अंदर तक चला गया, अंदर तक चला गया, मतलब ये नॉन रिटर्न अभी बंद क्लोज है नीचे से। अभी हमारा टूटा हुआ पीस इसके अंदर मार कर नीचे जाने के लिए नहीं दे रहा था वो, अभी ये नीचे चला गया।
इसके लिए एडजस्टेबल इसका कैप को ओपन कर देने का, कैप को लूज करके अभी देखो अब कैप का लूज हो गया। अभी यही डायरेक्शन है, यही डायरेक्शन ओपन डायरेक्शन, ऐसा डायरेक्शन रहेगा तो ओपन है, ऐसा रहेगा तो क्लोज है। इसके लिए पहले क्या करना पड़ेगा, ग्लैंड है ना, ग्लैंड को थोड़ा सा लूज करना पड़ेगा। ग्लैंड को पहले लूज करने का, उसके बाद में इधर देखो इस साइड में से एक लॉक है, सिल्वर कलर का लॉक है, ये लॉक अभी ऊपर है, घुमाएगा तो ये पोर्शन इधर आ जाएगा, मतलब लॉक हो जाएगा। तो देखो ये अभी हमारा ऐसा क्रॉस में आ गया, पहले ऐसा वर्टिकल में था, अभी हॉरिजॉन्टल में आ गया। अभी ये ओपन करने का तो ऐसा ही सीधा रखने का। इसके बाद में क्या करने का, इसका ग्लैंड को दोबारा टाइट कर देने का। ओके, अभी हम लोग फिलहाल इसको बंद करेगा। तो बंद हो गया। बंद करने के बाद में भी ग्लैंड को हल्का सा टाइट कर देने का, नहीं तो ग्लैंड लूज रहेगा तो इधर से लीक होने का चांसेस है। इसके लिए थोड़ा सा टाइट हो गया। अभी देखो इधर साइड में आके इसको लॉक हो गया, साइड से लॉक हो गया। अभी नाइट्रोजन का प्रेशर डाल रहा है, खाली हाई साइड में प्रेशर डालेगा। लिक्विड लाइन का वाल्व ऑलरेडी बंद है। हम लोग अभी लिक्विड लाइन का भी वाल्व बंद है। अभी हाई साइड में खाली कंडेंसर साइड पे प्रेशर डाला है। देखो अभी हम लोग खाली डिस्चार्ज साइड में, हाई साइड में ही नाइट्रोजन डाला है। अभी हमारे लिक्विड लेवल वाल्व बंद है, दोनों कंप्रेसर का 9 to 10 से भी बंद है। इसके लिए खाली हाई साइड में आपको 110-15 ऐसा बताता है। अभी सेक्शन देखिएगा तो 0 है, सेक्शन में अभी गेज लगा है, लेकिन सेक्शन का साइड दोनों साइड से बंद है। इसके लिए 9 to 10 बराबर रहेगा तो बिल्कुल गैस रिवर्स नहीं आएगा, 0 में ही रहेगा। ये आप नाइट्रोजन डालने का टाइम कभी भी हाई साइड से डालेगा खाली, तो फिर सेक्शन साइड में आपको नाइट्रोजन नहीं आएगा। इसके लिए पूरा सिस्टम में देखने का तो लो साइड से भी डालेगा, तभी लो साइड का कूलर साइड, कंप्रेसर साइड में सब लो साइड से डालेगा तो ही नाइट्रोजन प्रेशर आएगा। नहीं तो हाई साइड से डालेगा तो लो साइड में नाइट्रोजन प्रेशर नहीं आएगा। रिकवरी करने का टाइम आप हाई साइड से कर सकते हैं, क्योंकि वो नॉन रिटर्न अपने आप प्रेशर से ओपन हो जाएगा। रिकवरी करने का टाइम हाई साइड से करने का, नाइट्रोजन डालने का टाइम लो साइड से डालने का, तभी पूरा सर्क्यूट में नाइट्रोजन भी आएगा